तो आज हम लोग आए हैं कहाँ दिखाते हैं, पहले देखिए ये। अभी तक की मेरी इस वीडियो में आपको पता तो चल गया होगा हम लोग कहाँ हैं। तो हम लोग हैं कानपुर के प्राणी उद्यान में, कानपुर के जू में। इसे एलन फॉरेस्ट नाम से भी जाना जाता है। कहा जाता है कि ये जू है जो वन विभाग के अनुसार एशिया के सबसे बड़ा जू है। तो आइए आज घूमते हैं कानपुर का जू और दिखाते हैं इस जू में कौन कौन से जानवर मौजूदा हैं। तो बने रहिए मेरे साथ, इस वीडियो में आपके लिए बहुत कुछ है, तो एंजॉय करिएगा। चलिए अब आ गया कपिगृह, तो देखते हैं कि यहाँ पे कपि, वैसे तो बंदर हर स्टेट में पाए जाते हैं तो इतना कोई नॉर्मली नहीं देखता है, लेकिन अब ये जू है तो हम लोग जू आए हैं तो अब देखता तो बनता है। पीछे की जालियां इतनी वैसी हैं कि कैमरे का शूटिंग आ नहीं पा रही है, तो बंदर सही से दिख नहीं रहे हैं। तो फ्रेंड्स, ये जहाँ पर मैं खड़ा हूँ ये जू का पक्षी लोक है। यहाँ पर आप देख रहे हो लोकेशन तो बहुत अच्छी है, यहाँ फ़ोटोज़ खींचने के लिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पर थोड़ी सी दुर्गंध बहुत आती है कि आप कभी भी आएँ तो आपको अच्छा तो बहुत लगेगा, लेकिन यहाँ पर महक बहुत आती है। तो यहाँ पे जो पानी है वो आप, जैसे कि मैं आपको दिखा सकता हूँ कि ये देखिए पानी है, पानी बहुत कई दिनों से चेंज नहीं किया गया, तो यहाँ पर बदबू आ रही है, थोड़ी सी दुर्गंध आ रही है। तो जितना ब्यूटीफुल है उतना ही वैसा प्लेस है। आप जैसे देख रहे हो आज संडे है तो संडे को भीड़ भी ज़्यादा होती है चिड़ियाघर में, तो आज भीड़ कुछ ज़्यादा ही। यहाँ पे बर्ड्स कुछ बैठे। पर आए तो अपनी हैंकी ज़रूर लेकर आएँ, क्योंकि थोड़ी सी दुर्गंध एंड बदबू आती है। तो मैं आपसे एक और बात बोलना चाहता हूँ कि मैं जब आया था पहली बार तो अपने YouTube चैनल में मैंने एक वीडियो चिड़ियाघर का बना चुका हूँ, लेकिन किसी की कमेंट आई थी मेरे पास, तो उस कमेंट के दौरान मैं दोबारा ये चैनल वीडियो शूट कर रहा हूँ, क्योंकि उनका कहना था कि आपका जो मैंने फर्स्ट वाला वीडियो देखा उसमें थोड़ी सी कमी लगी, सर दोबारा से शूट करिए। पक्षी लोग घूम चुके हैं, देख सकते हो आप, हम लोग बाहर हो चुके हैं एग्जिट द्वार से। तो अब चलते हैं पक्षी वर्ल्ड के दूसरे स्थान पे जहाँ पे पैरेट्स होंगे या अन्य पक्षी होंगे। आज संडे है तो कितनी ज़्यादा भीड़ है, आपको ये दिख रहा होगा कि संडे है, आज ज़्यादा भीड़ है और गर्मियों का सीज़न है, तो लोग आज आए हैं एंजॉय करने, घूमने फिरने।
वजह से सही से तो दिख नहीं पा रहा है, लेकिन ये देखिए फिजेंट के बच्चे आपको कैसे दिखाऊं, चलिए दिखाता हूँ। एंड सुनहरा फिजेंट भी दिखा। अब चलते हैं सफ़ेद मोर देखने। सफ़ेद मोर है यहाँ पर एंड अन्य पक्षी भी। रजत फिजेंट पक्षियों में सबसे सुंदर दिखता है। एक जानवर आपको दिख सकता है लेकिन ये नहीं दिखेगा जो कि कानपुर के चिड़ियाघर में दिख रहा है, डायनासोर। ये है डायनासोर, प्राचीन काल का वह खतरनाक जानवर। आ चुके हैं आप शेरों की दूसरी प्रजाति के पास, आई मीन तेंदुए के स्थान पे, जहाँ पे तेंदुआ है। तेंदुआ और चीता का जहाँ पर स्थान है वहाँ पर एक सुंदर सा पार्क बना हुआ है जहाँ पर लोग कैंपिंग्स के लिए भी आते हैं। यहाँ पर आप कैंपिंग्स कर सकते हो, आई मीन अपने कपल्स के साथ या अपने फैमिलीज़ के साथ आते हैं तो वहाँ पर बैठते हैं, सहताते हैं। चलते हैं कुछ हिस्से पे। तो अभी हम लोग आ चुके हैं भेड़िया। इतना सारा घूम लिया है, धूप भी काफ़ी हो रही है, थकावट हो गई है। एंड जैसा कि मैंने शुरुआत में ही बोला था, वन विभाग के अनुसार ये एशिया का सबसे बड़ा चिड़ियाघर है। तो हाँ, मैंने एक बात आपको और नहीं बताई, इस जू की जो टाइमिंग है वो सुबह 9 बजे से लेकर के शाम को 5 बजे तक का है। कि आप लोग अगर कभी किसी के साथ आएँ तो अपना 9 बजे से लेकर के 5 बजे तक की टाइमिंग है। और वैसे तो 8 बजे की है, लेकिन जैसे आप कभी किसी कपल्स के साथ आते हो तो कपल्स के साथ एंट्री आपको 9 बजे के बाद ही मिलेगी। अभी आ चुके हैं हम लोग जू के बिल्कुल बीचम बीच। जब हम लोग शुरुआत में चले थे तो वहाँ पर एक डायनासोर की प्रतिमा थी जो कि फर्स्ट में थी, शुरुआत में थी। ये देखिए हम लोग चिड़ियाघर के बीच में जब आ चुके हैं तो ये देखिए डायनासोर की एक और प्रतिमा है जो कि बहुत ही खतरनाक आपको दिख रही होगी। चलते हैं आगे, थोड़ी सी लग गई है भूख तो अब चलते हैं कैंटीन की ओर। यहाँ पर एक कैंटीन आ चुकी है, कैंटीन से आ चुकी है तो कुछ खा लिया। चुके हैं मछली घर के बाहर, तो अभी चलते हैं अंदर क्योंकि आज संडे है तो आज हमें लग रहा है टिकट है फ्री। तो आप संडे को आएंगे तो मछली घर की टिकट आपको फ्री होगी। तो चलते हैं अंदर और आपको दिखाते हैं यहाँ पर सभी प्रजातियों की मछलियाँ।
मछली घर की हो गई पूरी सैर। अब चलते हैं आगे। अब काफ़ी टाइम हो गया है, शाम के 4 बज रहे हैं। जैसा कि हम लोग सुबह आए थे। अब यहाँ पर नील का आए हैं। उस स्थान पे जो कि चिड़ियाघर का विषैले सांपों का वास है, हरी सर्प गृह। चलते हैं इसके अंदर। तो दोस्तों अब निकल चुके हैं हरी सर्प गृह से बाहर और आ चुके हैं एक नए स्थान पे जहां पर दरियाई घोड़ों का वास है। तो बहुत दोस्त लोग मेरे परेशान थे कि भाई बब्बर शेर का स्थान कहाँ पर है, बब्बर शेर कहाँ पर है। तो अब ये लोग आ चुके हैं, तो इनसे पूछो खुशी हो। तुम्हारी बात से हमको एक चीज समझ में आई। हाँ, लगाइए तो बतासे खा लेते भैया। बतासे 10 के कितने? बतासे 10 के 3। 10 के 3? सच में? सच बोल रहे आप? नहीं, 10 के 5। 10 के 5 है। चलिए खा लेते हैं इसके। तो आ चुका हूँ अभी से बाहर, बहुत थक गया यार पूरा जू घूमते घूमते। तो एक बात मैं विशेष रूप से आपसे ये बोलना चाहता हूँ कि अगर आप जू आएँ तो आपके पास मैक्सिमम 2 से 3 घंटे का समय तो होना ही चाहिए, क्योंकि जू ये जैसा कि मैं शुरुआत में ही बोल चुका हूँ, ये जू सबसे बड़ा है कानपुर का एंड एशिया का। समझ लीजिए कि ये जू सबसे बड़ा है। एंड एक विशेष बात और कि आप किसी भी दिन आइए, सोमवार को मत आइएगा। सोमवार को क्लोजिंग होती है, सोमवार को जू बंद रहता है। तो इसकी टाइमिंग 9 बजे से शाम को 5 बजे है। तो आप सोमवार को छोड़ किसी भी दिन आइए 9 बजे से। अगर आप कपल्स के साथ हो तो 9 बजे के बाद आपको एंट्री होगी। और अगर आपको अब मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक तो बनती है यारों, एक लाइक करिएगा एंड शेयर करिएगा। एंड जिसने भी अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो वो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा अपना।